नमस्कार जय जगन्नाथ जय बजरंगबली मु कुणाल हेल्थ एंड फिटनेस चैनल तरफ आपण मानक होली उपलक्षे हार्दिक अभिनंदन एवं अनेक अनेक शुभेच्छा। आशा करुच्ची ये होली रे आपण माने केमिकल रंग ठू दूरे रहिबे आउ ऑर्गेनिक कलर रे खेलिबे। होली को खेलला बेले प्लीज सेफली खेलंतु आउ केमिकल रंग ठू दूरे रहंतु। विश यू वेरी वेरी हैप्पी होली। तो प्रीवियस वीडियो रे आपण मानक मो मल्टी जिम मशीन रो अटैचमेंट रो सेफ्टी विषय आपण को कहितली। तो आज मु आपण को ए मशीन रो पुली आ केबुल सेफ्टी विषय कहि जोटा कि निहाती आवश्यक। आ बाय चांस जदि आपनकर एक्सरसाइज कला बेले केबुल किंबा पुली जदि डैमेज हो जाए आपन ताको केमती प्रॉपर्ली रिप्लेसमेंट करिवे सेटा आज आपन वीडियो देखेबी विथ तार प्रॉपर अटैचमेंट सहित। तो वीडियो स्टार्ट करिया पूर्व प्लीज वीडियो को लाइक करिया जमा भूलनी। आ जदि फर्स्ट टाइम मो चैनल को देखछन्ती ताहले तळे थिबा सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दियंतु आ साइड रे थिबा बेल आइकन को प्रेस कर दियंतु। नेक्स्ट वीडियो रो आपण अपडेट पाइ जेबे। तो देरी न करी चलतु वीडियो को स्टार्ट करिए। जनरली पुली आउ केबल साहाय्य आम डिफरेंट एंगल आउ डिफरेंट एक्सरसाइजेस इजिली करूँ। आपन जिते प्रकार वेरिएंट रे मशीन देखिए तादरे निहाती पुली आउ केबल अटैचमेंट निहाती थिबो। तो सेमती ए मल्टी जिम मशीन रे टोटल मोर 9टा पुली साहाय्य मु इजिली एक्सरसाइजेस करि पारछि। तो ये मशीन रो बॉटम सेक्शन रे टोटल 4टा पुली लागि जोटा होछि फिक्स पुली। फिक्स पुली माने जोटा कि पुली रो गोटी डायरेक्शन रे मूवमेंट होबो बाय केबल साहाय्य। तो ये टॉप पोजीशन रे आरो टोटल 5टा पुली लागि जोटा कि 3टा पुली होछि मूवेबल बाकी 2टा होछि फिक्स पुली। मूवेबल पुली जोटा होछि हमर राइट साइड रे गोटे लागि गोटे लेफ्ट साइड रे लागि जोटा कि आमे डिफरेंट एंगल रे आमे एक्सरसाइजेस इजीली कर परिबा। बाकी 2टा पुली जोटा कि हमको डायरेक्ट वेट स्टैक को बाय केबल साहाय्य रे अटैच होछि। तो ये मेन टॉपिक को आसीबा जोटा होछि सेफ्टी प्रिकॉशन ऑफ पुली एंड केबल। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपण एक्सरसाइज करिया पूर्व प्रॉपर्ली वेट स्टैक पिन लॉक रे प्रॉपर्ली लॉक करंतु आपनको वेट हिसाब रे। तो एक्सरसाइज करिया पूर्व आपण वेट स्टैक रो पिन टा प्रॉपर्ली इंस्टॉल होइछि ना नाही आपण प्रथमे चेक कर देबे। देन केबल एंड रे आपण स्नैप हुक साहाय्य रे आपण डिफरेंट टाइप ऑफ अटैचमेंट को प्रॉपर्ली लॉक करंतु देन एक्सरसाइजेस स्टार्ट करंतु। मन रखंतु वीकली आपण पुली आ केबल को परफेक्टली चेक करिवे बाय चांस कोठी डैमेज थिबो। आ मंथली आपण पुली को ओपन करिकि तार जो बेरिंग अछि बेरिंग रे आपण ऑयल टिके यूज करिवे जा फळे कि पुली रो फ्री मूवमेंट होबो ता सहित एक्सरसाइज कला बेले हमें बेटरली एक्सरसाइजेस करि परिबा। ये तो थिला पुली आ केबल सेफ्टी प्रिकॉशन विषय। आ बाय चांस एक्सरसाइज कला बेले पुली आ केबल जदि डैमेज हो जाए ताहले आपण केमदी इजीली रिप्लेसमेंट करिवे विथ तार सेफ्टी अटैचमेंट सहित जोटा कि। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आम पुली आ केबल को ओपन करिया। तो ओपन करिया गले किछि नै गोटे नॉर्मल रेंची नेबे रेंची को नै कि आपण इजीली आपण खोली परिबे। आपण देखिले पुली आ केबल को केते इजीली मु खोली पारी। नेक्स्ट आपण कोन करिवे निज घर पाखे केबल शॉप को जिवे ताकू ये सैंपल देखिए आपण परचेज करके आनिबे। देन आपण पुराना केबल जो थिबो ताकू तार मेजरमेंट करिकि नुवा केबल ले ताकू सेतिकी मेजर करी आपण काटिबे। जदि आपण पाखे केबल कटर नाही ताहले आपण इजीली प्लायर रे किंबा सीजर ले आपण इजीली काटि परिबे। फर्स्ट प्रोसेस आपण कोन करिवे प्लायर रो सेंटर जगह रे जो वायर कटर अछि ता देरे केबल को इंसर्ट करिवे। देन गोटे सॉलिड जगह रे आपण ताकू होल्ड करिवे प्रॉपर्ली। देन हैमर रे गोटे हेवी स्ट्राइक देबे देखिबे आपण केबल इजीली कटि जिवो। देन सेकंड प्रोसेस चिजेल को सेम आपण से गोटे सॉलिड जगह रे आपण ताकू होल्ड करिवे। देन हैमर रे गोटे हेवी स्ट्राइक देबे देखिबे इजीली केबल कटि जिवो। तो ये तो थिला केबल को केमती इजीली आपण काटि परिबे घरे। नेक्स्ट आरो अटैचमेंट जोड़ा अछि जोटा कि सेफ्टी अटैचमेंट। तो ये होची किछि एक्स्ट्रा सेफ्टी अटैचमेंट जोटा कि आज मु परचेज करछि केबल ले इंस्टॉल करिया पय जोटा कि निहाती आवश्यक फॉर बेटर सेफ्टी। तो केबल ले इंस्टॉलेशन करिया पूर्व आपन को ए सेफ्टी अटैचमेंट रो गोटे गोटे ना कहि दोछि जोटा कि आपन को इजी हबो बुझिया पय। फर्स्ट ऑफ ऑल एटा होछि केबल बॉल। देन एटा होछि यू क्लैंप। देन एटा होछि फीमेल आई। देन
एटा होची स्नैप हुक। तेबे चलतु इंस्टॉलेशन स्टार्ट करिवा। Like a Hellcat. Like a Hellcat. सो फाइनाली ए मल्टी जिम मशीन जहाँ जहाँ सब सेफ्टिफिकेशन मोर नबार था ए कम कंप्लीट हो गला। जमती कि प्रीवियस वीडियो आपको देखी सेफ्टी जे हुक लॉक। आज मुझे आपको देखली केबुल जहाँ सब सेफ्टी अटैचमेंट अच्छी केमी आप इंस्टॉलेशन करेंगे प्लस तार केबुल और पुली को केमी रिप्लेसमेंट करेंगे। तो ये सब जिनसर आप प्लीज काइंडली ध्यान दिंतु। आ एक्सरसाइज कला बेले सेफ आउ सेफ्टिली एक्सरसाइज करूँ। तो आज मो व्यूअर्स मानू स्पेशली किसी कहवाक चाहूँगी। तो पर्सनाली किसी भाई मैंने अच्छा मत पचार भाई आप कौन पर एक्सरसाइज वीडियो पकाऊना। देखो जेहेतु यहाँ मोर होम जिम तो से आर सेफ्टी ध्यान मत दबाक पड़ो। जेहेतु मुझे ऑफिस जाऊँगी अन्य घर कम रोचे तो से किसी समय बाहर करके जिनस सब बाय हैंड मुझे बनाऊँगी। तो प्राय 80% काम मोर सरी जाइए, बाकी 30% काम अच्छी। आ बहुत जल्दी मु एक्सरसाइज वीडियो वीकली गोटे गोटे अपलोड करी। तो आशा करुँची आज वीडियोटी आपको भल लगी। जदि भल लगी थाए ताहले लाइक करूँ, शेयर करूँ, सब्सक्राइब करूँ आ मो कमेंट बॉक्स रे मते मोटिवेट करूँ आगो को भल भल वीडियो आनिया पई। तो आज एतिकी रहिली। नमस्कार, जय जगन्नाथ एंड अगेन विश यू वेरी वेरी हैप्पी होली।